दोस्तों, एक भाई ने मेरे पास कमेंट किया है, उसको 12-12 इंची का 2 स्पीकर चाहिए। भाई के लिए मैं लाया हूँ 12-12 इंची का 2 स्पीकर। आपको दिखाऊँ कितना बढ़िया कैसा स्पीकर है। 250 वाट का स्पीकर है, आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए आपको दिखाते हैं हम। ये देखिए भाई, मेरे पास खतरनाक है, आवाज़ बेस दोनों बनेगा इसमें। आपको दिखाते हैं, चलिए। ये देखिए भाई, वजन भी है भाई, बहुत भारी है। ये चीज़ बढ़िया आएगा, बेस आवाज़ दोनों खतरनाक बनेगा। आप देख लीजिए इसका लुक कितना अच्छा है। देखिए आपको चाहिए, आपको मैं नंबर डाल दे रहा हूँ। आपको नंबर डाल दे रहा हूँ, आप कॉल कर दीजिए, आपको मिल जाएगा। जहाँ पर चाहिए तहाँ चाहिए, सब मिल जाएगा। एक पड़ेगा आपको 750 का पड़ेगा, 2 लोगे तो 1500 का पड़ जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके।